नमस्कार, मैं हूं सूबेदार कुमार यादव। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल द हाल न्यूज़। और इस वक्त मैं भलवार के कैंपस में खड़ा हूं, जहां आप देख सकते हैं कि काफ़ी संख्या में लोग, क्षेत्र के आसपास के जितने भी गांव हैं, काफ़ी बुजुर्ग और नौजवान सभी लोग यहां इकट्ठा होकर एक धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। खास मुद्दा है कि जो क्षेत्र में जो बालू का उठाव का मुद्दा रोकने के लिए उद्देश्य से यहाँ बैठक का धरना दिया जा रहा है। नदी का धरोहर है, नदी का संपत्ति है कि बालू के रहने से पूरे पानी का संरक्षण होता है, जल का संरक्षण होता है, अवशोषित करता है। और यही जो है पूरे क्षेत्र में जो लेवल है, वाटर लेवल, उसको बनाए रखता है। क्या ठेकेदार इस बीच अगर नहीं मानेंगे तो फिर क्या आपका अगला आंदोलन क्या होगा? देखिए, जहाँ तक खनन विभाग अधिनियम कि हम लोग का आज ये 5वां दिन है और अगर सरकार तक ये बात नहीं जा रही है तो आप जल्द से जल्द इस बात को पहुंचाने का कृपा करेंगे, कष्ट करेंगे। सवाल है, ये हमारे पेट का सवाल है, ये हमारे अस्तित्व का सवाल है। और जब तक ये मांग पूरी नहीं होगी, ये जो इस इलाके के आदमी हैं, हर तरह की कुर्बानी देने के लिए संकल्प ले लिया है। धन्यवाद। बहुत बढ़िया। आप आंदोलन में क्या इन लोगों के साथ है? बिल्कुल, महान जनता ने हमें जो चुना है, अब इनका जनहित और जनहित, जहाँ की इस धरती से मैं भी बिलोंग करता हूँ, प्रतिनिधित्व बात की बात है। हम प्रतिनिधि रहें या न रहें, जनहित का सवाल है, हम आगे आएंगे ही। क्या इस आंदोलन में आप भी साथ हैं? जी बिल्कुल साथ हैं। ये हम लोग का तो इस क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में टेंडर होना ही नहीं चाहिए था। जिस तरह से हम लोग का यहाँ जो पैन का पटवन जो होता है, उसे अगर नहीं पानी आएगी तो बहुत समस्या खड़ा हो जाएगा। और एक तो हमारा इमांगन विधानसभा ऐसे भी पिछड़ा क्षेत्र है। अब इस तरह से सरकार का जो योजना है, इस क्षेत्र में इमांगन विधानसभा में ये योजना को रद्द किया जाए, अच्छी बात है। अपना परिचय दें। मनोज कुमार, पूर्व जिला महासचिव जदयू। संघर्ष समिति ये निर्णय ले चुकी है कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होगी, तब तक हमारा धरना और प्रदर्शन जारी रहेगा। मुख्य मांग है कि ये बिना प्रचार प्रसार के, और इन्होंने जो सरकार जो है बंदोबस्ती कर दिया है, और बंदोबस्ती का भी जो है लीगल पॉइंट पर जो है, जो नियम कहता है, नियमावली कहता है, उसके आधार पर जैसे से नहीं किया है, बिना नियम के जैसे से अथी कर दिया। और हम लोग के मेन मांग है कि इसको रद्द करो, और रद्द नहीं अगर करेगा तो हम लोग धरना करेंगे, और अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हाई कोर्ट में रिट दायर करेंगे। जय जवान, जय किसान, जय जवान, जय किसान।